अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमारे पास एक आज तनवीर कंपनी की वॉच है। उसको फाड़ दिया है कि उसकी सब सुई जो है वो गिर चुकी हैं। अब हम इसको कैसे लगाते हैं, सबसे पहले हम इसको ओपन करेंगे। अब हमने इसको ओपन कर लिया है। अब हम इसकी ये पेन निकालेंगे, उसके बाद ये बाहर आ जाएगी सरकट इसको। अब इसको हम यहाँ से लॉक को दबाकर पेन को खींचेंगे, ये पेन बाहर आ जाएगी। उसके बाद इसको ओपन कर लेना है। अब मैंने इसको निकाल लिया है। अब इस पर मैं सुई को एडजस्टमेंट करूँगा। उसके बाद अब इसकी ये सब जो सुई है अब अलग पड़ी है। अब हम सबसे पहले इसकी घंटे वाली सुई को यहाँ इसके ऊपर इस्तेमाल करेंगे। ये इसकी जो है घंटे वाली सुई है। अब हम इसको इसके ऊपर फिट करते हैं। आपने सुई को किसी भी घंटे के निशान पर सीधा रखकर फिट करना है। इसके बाद मिनट वाली सुई इस पर फिट करते हैं। इसको 12 के सामने, बिल्कुल 12 के सामने फिट करना है। इसका जो सिरा है वो बिल्कुल 12 के सामने हो। ये देखो, अब मैंने इसको बिल्कुल 12 के सामने फिट कर दिया है। अब मैं इसके ऊपर सॉकेट वाली सुई को फिट करूँगा। अब इसको मैंने बिल्कुल सॉकेट वाली सुई भी उसके ऊपर लगा दिया। अब मैं इसमें सेल को डालता हूँ और चेक करते हैं ये सही काम करती है या नहीं। अब मैंने इसमें सेल को डाला है। अब ये देखो, ये बिल्कुल ठीक तरह ऑन हो चुकी है और ठीक तरह वर्क कर रही है। अब मैं इसको इसके फ्रेम में फिट करता हूँ। अब ये देखो, मैंने इसकी मशीन को इसके फ्रेम में फिट कर दिया है। ये देखो, बिल्कुल ठीक तरह वर्क कर रही है। इस तरह आज की ये हमारी वीडियो अगर अच्छी लगे तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें। हमारे चैनल का नाम स्टार एहसान। अगर किसी बात की समझ ना आई हो तो कमेंट में आप पूछ सकते हैं। आज की हमारी यही वीडियो थी।